हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अभी हम हैं बेला ब्रिज पर और हमने जाना है उस ज़ियारत पर। यहाँ से पूरा राजौरी का व्यू भी दिखता है। चलिए अब हम वहीं पर चलकर आपको वहाँ से व्यू बताते हैं। सिर्फ 0.37 पैसा रह गया सेंचुरी पूरी होने को। अच्छे दिन आ रहे हैं भाई साहब। क्या लगता है आपको कब तक सेंचुरी पूरी होगी? परसों पक्का? चलो बहुत बढ़िया। भाई कहाँ की तरफ रुख है आपका? आज हमारा रुख जो है ऊपर की तरफ है। मुझे लगता है अभी आपकी ऊपर जाने की उम्र नहीं है। ऊपर के पास में पहाड़ पे। राजौरी का दूसरा नाम है द डस्टी सिटी। खरीदार ही है। ओए ओए लेकिन कुछ भी है यार, पिछले 35 साल का जो इंतजार था आज ऑलमोस्ट कंप्लीट हुआ है। और कई जगह अगर यहाँ पे एक टूरिस्ट स्पॉट बनाया जाए, इंसान शाम को कोशिश करे आने की, अगर हर रोज ना सही तो वीकेंड में एक बार जरूर आए। बहुत कई जगह ये बड़ी पुरानी बात है। जब मैं 10 या 11 ईयर्स का ओल्ड होगा तो आज तो 35 साल एज हो गई है। 35 साल बाद जब मैं यहाँ पहुँचा हूँ, लेकिन 35 साल का जो वेट था वो बहुत मतलब एक्साइटेड हो गया, बहुत सरप्राइजिंग फाइनली बहुत ब्यूटीफुल प्लेस है राजौरी के अंदर मेरे हिसाब से, जहाँ तक मैंने ऑब्जर्व किया। बाकी तो लोग आते रहते हैं, अपने अपने व्यूज़ हैं, आप लोग भी इंजॉय करो। इतनी सीरीन जगह यार, काफ़ी कम एक्सपीरियंस किए मैंने। काफ़ी सुकून है इधर। और बाकी पार फोर्ट से भी हमने काफ़ी बार व्यू देखा है, बट दिस व्यू इज समथिंग एल्स।
रहा अभी आपको यहाँ पर आकर? मुझे बहुत अच्छा लगा कि मेरी बचपन से एक फैंटेसी थी कि यहाँ राजौरी कैसा दिखता होगा यहाँ से, वो आज मैं देख रहा हूँ। बड़ा ही ऑसम लग रहा है देख के मुझे यार। अच्छा, कब्रिस्तान पर आकर हमें एक चीज़ तो सीखने को मिलती है शताब भाई, अपनी ईगो को ना बिल्कुल अपनी पाँव के नीचे रखना चाहिए, नॉट हियर। क्योंकि आखिर इसी मिट्टी के नीचे ही जाना हमने बेशक। और एक कब्रिस्तान पे, एक कब्र पे बोर्ड लगा था जिस पे लिखा था मैं अहम था, यही वहम था। अब आपने अगर डिसाइड कर ही लिया है यहाँ आने का तो 3 चीज़ें मिस बिल्कुल मत करिए। पहली गोल्डन आवर, दूसरी सनसेट और तीसरी तो आप वीडियो के एंड पर देख ही लेंगे।